इस कफ सिरप ने 20 से ज्यादा बच्चों की जान ले ली। यह है कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप जिसे खांसी आने पर लिया जाता है, लेकिन इसको पीकर मध्य प्रदेश में 20 से ज्यादा बच्चों की डेथ हो गई। लेकिन इस कफ सिरप में ऐसा मिला क्या था? देखो, इन मेडिसिन में दिलाइथिलीन ग्लाइकोल नाम का एक केमिकल होता है जो 0.1% से ऊपर नहीं होना चाहिए, यानी 1% से भी कम। लेकिन इस कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप में इसकी मात्रा 48% थी। ये क्वांटिटी इतनी ज्यादा थी कि बच्चों की किडनी फेल कर दी, जिससे कि उनकी जान चली गई। इसके बाद सरकार एक्शन में आई और इस कंपनी का लाइसेंस कैंसिल कर दिया और उस पर फर्दर इन्वेस्टिगेशन भी चल रही है और साथ ही इसे अदर स्टेट्स में बैन भी कर दिया गया है। और अगर आपके घर में भी ये सिरप रखा हुआ है तो इसे जाकर फेंक दो और इस वीडियो को जरूर शेयर करना ताकि और लोग भी अवेयर हो जाएं।